वीडियो ऑन है। ऊपर से देखो भाई, जांच घास पीता है ये छोटी मोटी बेटे की है। गाली बच्चों एक टिंडा बेटा क्या मोबाइल चलाते हो उसको? क्या पीता ही है। चरस खाता है और गंदा पीता है। खाता है और गंदा पीता है। वहाँ से ये भाग जाता है ना। अरे सर तो हटाओ, तेरा सर और पसीने से पूरा कितना बड़ा है। सामान जमीन पर रखा है क्या? देखिए आप देखिए सामान भी इसका जमीन पर रखा है। हाँ ये देखे काला सामान है इसको ये लगा काला सामान। सही बोलते हो, काला ही होता है। देखो सारे चरस पीने आए हैं सारे मेरे। पियो लो, उसको पता है वीडियो ऑन है। सही है वाह। उसको पता है वीडियो बन रही है, कैमरे में देख रहे हो।